हेलो दोस्त, आज मैं वीडियो लेकर आया हूँ टेबल फैन का सैप खोलने वाला मशीन। मैं अपने हाथ से बनाया, मतलब वर्कशॉप से जाकर बनाया। देखिए मेरा मशीन है और आप लोगों को सैप खोल के दिखाऊंगा ये। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है दोस्त। अब मैं टेबल फैन का सैप खोलने वाला हूँ। खोल रहा है, देखिए खोल रहा है। आसानी से खुल जाता है। खुल गया। अब मैं नया साफ डाल के आपको दिखाऊंगा। मैंने सैप लगा दिया, देखो। मशीन को थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ, हाइट में ले लेता हूँ। देखो दोस्त, जा रहा है। कितना आसान है काम करना। पूरा चला गया। अब थोड़ा लूज कर देता हूँ। लूज हो गया। देखिए हो गया। सैप पे भी कुछ स्क्रैच नहीं हुआ, जो सैप क्रैच हो जाता है हथौड़ा मारने से। सही से बैठ गया। बहुत आसान है दोस्त ये बनाना। आप भी बना लो एक मशीन, काम करने में आसानी आ जाएगा, आसान होगा। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर मारना दोस्त, क्यों वीडियो बनाना बहुत मुश्किल काम होता है।